একদিকে যখন রাজ্যে তৃতীয় বারের জন্য মুখ্যমন্ত্রী পদে শপথ নিলেন মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়, অন্যদিকে ক্রমশ রাজনৈতিক হিংসায় বলির সংখ্যা বাড়ছে এই রাজ্যে। এবার কিছুটা হলেও পাল্টা দিতে শুরু করল বিরোধী শিবির। যেভাবে রাজ্যে গৃহহীন হচ্ছে সাধারণ মানুষ, সেটা ফের দেশভাগের স্মৃতি ফিরে আসতেই কড়া বার্তা দিলেন দিল্লি নেতৃত্ব। তো এই বিষয়ে কি জানা যাচ্ছে জানুন বিস্তারিত এই ভিডিওতে। তো ভিডিওটি শুরু করার আগে আপনার কাছে ছোট ছোট রিকোয়েস্ট, যে ভিডিওটিতে একটি লাইক করবেন, নতুন হলে অবশ্যই চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে রাখবেন। ফল ঘোষণার পর থেকে রাজ্য জুড়ে হিংসার খবর ছড়িয়ে পড়ছে, দিকে দিকে আক্রান্ত হচ্ছে বিরোধী দলের কর্মীরা, এমনকি বিরোধী দলের অনেক পার্টি অফিসেও তাণ্ডব চালানোর অভিযোগ উঠেছে শাসক দল তৃণমূলের বিরুদ্ধে। বিরোধী কর্মী সমর্থকদের বাড়িঘর ভাঙচুর মারধরের অভিযোগ উঠেছে তৃণমূলের বিরুদ্ধে। আর এবার বাংলা জুড়ে ছড়িয়ে পড়া সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে দিল্লিতে সফর হল এবিভিপি কর্মীরা। দিল্লিতে তৃণমূল কার্যালয়ের বাইরে লাগানো মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের পোস্টারে কালি লাগিয়ে প্রতিবাদে নেমেছে সংঘের ছাত্র সংগঠন। আর একদিকে দিল্লির বিজেপি সাংসদ প্রবেশ বর্মাও বাংলার হিংসা নিয়ে তৃণমূলকে হুমকি দিয়েছেন। তিনি বলেছেন, মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় আর তৃণমূলের বিধায়ক ও সাংসদদের দিল্লিতে আসতে হবে, সেটা যেন মনে রাখতে হয়। উল্লেখ্য, বাংলায় হিংসা নিয়ে উত্তপ্ত রাজ্য রাজনীতি, বিজেপি থেকে শুরু করে সমস্ত বিরোধী দলেই ভোট পরবর্তী হিংসায় আক্রান্ত। সবাই রাজ্য শাসক দল এবং মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের বিরুদ্ধে সবার ওলছেন। আর সেই সূত্রে আজ বিজেপির সর্বভারতীয় সভাপতি জেপি নাড্ডা বলেছেন, বাংলার হিংসা দেখে আমার দেশভাগের কথা মনে পড়ছে, এর শেষ দেখে ছাড়ব। ইন ঘটনাও কো দেখকর পার্টিশন কে দিন ইয়াদ আ রহে হ্যায়। দিস মেক্স মি রিমেম্বর দি পার্টিশন ডেজ। অর মুঝে ওয়া ভি ইয়াদ হ্যায় 16th অফ অগস্ট 1946 when it was a direct action day, jab declare kiya tha us samay. Aur main ye kehta hu ki 16 august 1946 jab main yaad karta hu direct action day ki baat karta hu to main usi ke sath sath aaj jo 2 mai tarikh ki dopahar ke baad ghatnaye ghati hain, that also is like a khela hobe day. वह भी खेला होगा, इसकी तारीख और नंदीग्राम में जो ममता जी ने कहा था और जो आपने अभी इस स्क्रीन पर भी देखा है, वो खेला होबे डे वह 2 मई बन गया, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। और जिस तरीके से नरसंहार हुआ, जिस तरीके से ब्रूटल किलिंग्स हुई हैं और जिस तरीके से ममता जी चुप रही हैं पूरे 36 घंटे 36 आवर्स एक्टिंग केयर टेकिंग चीफ मिनिस्टर चुप रहे, यह बताता है उनकी इन्वॉल्वमेंट का। ममता जी साइलेंस स्पीक्स अबाउट हर इन्वॉल्वमेंट एंड शी स्टार्ट्स हर थर्ड टर्म विथ हर ब्लड ऑन हर हैंड्स। वह अपनी तीसरी टर्म की शुरुआत उनके हाथ में लगे हुए सने हुए खून के साथ प्रारंभ होती है, ये मेरा चार्ज है। अगर हम इंसिडेंट्स को देखें, आई हैव बीन टू द प्लेसेस, अगर हम इंसिडेंट्स को देखें तो हमारे ध्यान में आता है कि द टीएमसी वर्कर्स हैव टारगेटेड द बीजेपी ग्रास रूट लेवल वर्कर्स, ग्राउंड पर काम करने वाले वर्कर्स को अटैक किया। और दूसरा जो फीचर हमको ध्यान में आता है कि उनके परिवारों को अटैक किया गया, उनके परिवारों को अटैक किया गया, देयर फैमिलीज हैव बीन अटैक्ड एंड स्पेशली द टारगेट हैज बीन वेमेन, महिलाएं टारगेट बनी हैं और टारगेट में महिलाओं का मोलेस्टेशन एंड रेप केसेस, ये सामने उभर करके आए हैं। इसीलिए जब चुनाव के प्रचार में हम बोलते थे कि महिलाएं सबसे ज्यादा अनसेफ हैं वेस्ट बंगाल में, तो मैं सच था, हम जनादेश का सम्मान करते हैं, लेकिन जनादेश से सच्चाई छुप नहीं सकती।
women have been molested and rape cases have taken place. और उसके साथ साथ लूट की घटना भी हम लोगों को देखने को मिली है. पहले अटैक टारगेट, फिर फैमिली पर अटैक, फिर विमेन पर अटैक, और विमेन पर अटैक के पश्चात फिर लूट, यह हमको देखने को मिलता है. When I talk about 1946, it was British Raj. और उस समय भी ब्लड बहा था. And the soil of Calcutta and West Bengal, वो ब्लड से सना था. और आज भी जब मैं देखता हूं तो the red blood of people of Bengal, वो हमको 2 तारीख के बाद देखने को मिलता है. और इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि जहां मैं इसकी भर्त्सना करता हूं, वहीं प्रजातांत्रिक तरीके से इन सब जो कुत्सित विचार हैं, जो जिसको मैं कहूंगा कि इनटॉलरेंस के विचार हैं, असहिष्णुता के विचार हैं, इनको हम नस्तो नाबूद करेंगे, यह मैं आपको बताना चाहता हूं. एक नई बात भी आई है जिसको हमको ध्यान में रखना चाहिए. एरियाज लाइक संदेश खली, कोसाबा, ईस्ट कैनिंग, विलेजेस हैव बीन रैनसैक्ड, विलेजेस ऑल टुगेदर. और इसके साथ साथ यहां दे हैड टू अबैंडन द विलेजेस. ये स्थिति आई है. और इतना ही नहीं, लोगों को बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से, कूच बिहार से और उसके ऊपर से लोगों को जाकर के असम में भी रिफ्यूज लेना पड़ा है, असम में जाकर के अपनी जान बचाई है. यह परिस्थिति आकर के खड़ी हुई है. और जब मैं ईस्ट स्कैनिंग की बात करता हूं और इस इलाके की बात करता हूं, लास्ट ईयर ये वही एरिया है जहां इनको अम्फान की त्रासदी सहनी पड़ी थी, और इस साल इनको ममता फान की त्रासदी झेलनी पड़ रही है. दे हैव अबैंडन्ड देयर विलेजेस. मेरे सारे चार्ज को आप नोट कीजिए और जरूर जाकर के, मैं चाहूंगा कि पत्रकारिता जगत में वहां जाकर के इसको कंफर्म कीजिए. लास्ट ईयर अम्फान, दिस ईयर ममता फान, और उनके साथ फिर से यह डबल ट्रेजेडी हुई है, विच वी हैव टू अंडरस्टैंड. फ्रेंड्स, अगर मैं इस ट्रेजेडी के बारे में कहूंगा, ठीक है जनादेश में ममता जी जीत गई, लेकिन मानवता हार रही है. 2 तारीख के बाद जो घटनाएं घटी हैं, वो स्पष्ट बताती है कि बंगाल के बारे में जो हम सब लोग चाहते थे इस बंगाल को बनाने का, वह ममता जी के चुनाव के नतीजे के साथ साथ बिफरता और बिखरता हुआ दिखता है. यह मैं बड़े स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं. अगर मैं बात करूं हमारे लोगों की, तो मैं जब ये लिख रहा था और आपके लिए नोट करके आया था, तो उस समय मरने वालों की संख्या 9 थी. आज जब मैं अभी पहुंचा हूं 2 घंटे बाद, तो जान जाने वालों की संख्या 14 पहुंच गई. मुझे मालूम नहीं ये टैली कहां रुकेगी और ये किस तरीके से, जिस तरीके से चल रहा है, वो कैसे और कहां पहुंचेगा, वो हम सब लोगों के लिए एक बहुत ही चिंतनीय विषय है. लेकिन यहां मैं ये भी कहना चाहता हूं, बीजेपी स्टैंड स्ट्रांगली विथ एवरी बीजेपी कार्यकर्ता. भारतीय जनता पार्टी हर एक कार्यकर्ता के साथ खड़ी है, और हम ये लड़ाई बंगाल की जनता के लिए, सारे बंगाल की जनता के लिए कंक्लूसिव एंड तक लड़ाई लड़ेंगे, निर्णायक मोड़ तक लड़ाई लड़ेंगे. वी विल फाइट टिल द कंक्लूसिव एंड. निर्णायक मोड़ तक हम इस लड़ाई को लड़ने वाले हैं. और यहां जो इश्यूज हैं, जो विषय हैं, उसको भी हम एड्रेस करेंगे, उनका हम निष्पादन करेंगे. और उसके साथ साथ हम यह भी बताना चाहते हैं कि हर व्यक्ति जो बंगाल में रह रहा है, वह डिग्निटी के साथ रहे, वह इज्जत के साथ रहे, वह निर्भय होकर के रहे और वह निर्भय होकर के जीवन यापन करे. यह भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य है, उसको हम पूरा करेंगे. आज सवेरे हमारे शपथ ग्रहण समारोह हुआ, उसमें हमारे विधायक, सांसद और पार्टी के कार्यकर्ता शामिल हुए. हमने एक्सेप्ट किया है कि हम विपक्ष में, बहुत बड़ी जिम्मेवारी दी गई है. 77 MLAs हैव बीन इलेक्टेड, 37%+ ऑफ वोट्स हैव बीन गिवन टू अस. हम इस जिम्मेवारी को बखूबी निभाएंगे. और इसके निभाने में मैं बड़े स्पष्ट शब्दों में कहना चाहता हूं, हर बंगाली को डिग्निटी के साथ जीने का अधिकार मिले, उसकी बंगाली अस्मिता बरकरार रहे, और उसके साथ साथ वह एक
अच्छे से जीवन जी सके, निर्भीक होकर के जीवन जी सके, यह हम जरूर कहना चाहेंगे। इसके साथ